हेलो गाइस, भाई मैं हूं नायक और आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है नायक प्रो में। तो भाई आज का जो वीडियो है ये होने वाला है बहुत ही कमाल का, क्योंकि हम ये जो मिट्टी का बर्तन दिख रहा है आपको, इसे आप पोट भी बोल सकते हो और आसान भाषा में बोलो तो घड़ा है ये। ठीक है, तो हम इसको काट कर चिड़ियों के लिए एक पात्र बनाएंगे, बर्तन बनाएंगे, जिससे कि उनको पानी पीने में बहुत ही आसानी होगी। तो भाई इस वीडियो को फटाफट से एक लाइक कर दो और करते हैं इसको काटना स्टार्ट।
काट के तैयार कर लिए हैं। और इसके जो नीचे वाला ये है, इसको हमने जो नीचे का पेंदा है वो तो कुछ ऐसा निकला है कटोरे के आकार का, और ऊपर का जो है कुछ हिस्सा ऐसा है। तो हमने ऊपर के हिस्से में क्या किया है कि हमने 2 बराबर रस्सियां लेके और चार खूनों में इसको बांध दिया है। ठीक है, ये देखो कितनी आसानी से घूम रहा है। ठीक है, ये सही है और बढ़िया बांध दिया है हमने। तो अब हम क्या करेंगे, इसको नीम के पेड़ पे बांधेंगे। ठीक है, और इसको ऐसे रख के और ऐसे बांधेंगे कुछ इस तरह का। तो गाइस चिड़ियाँ और जो भी पक्षी हैं वो आसानी से पानी पी सकते हैं। तो भाई इसके लिए एक लाइक बंद कर दो यार, और हो सके तो आप भी करो, और जो भी पक्षी हैं वो प्यासे नहीं मरे इस गर्मी में। तो आप भी बनाओ कुछ ऐसा पात्र, और इसे देसी भाषा में परंडा बोलते हैं, इसको परंडा। ठीक है गाइस। तो गाइस इसको अब हम नीम के पेड़ के बांध देते हैं। ठीक है, तो गाइज़ हमने उस परंडा को बांध दिया है पेड़ के। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो, और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो यार, ताकि मैं आप लोगों के लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियो ला सकूं। और थैंक यू देखने के लिए।